हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज आपको मैं कुछ दिखाने वाला हूँ। देखना, आपके अगर केटीएम ड्यूक बाइक है तो जो 2025 का मॉडल है उसके लिए ये वीडियो देखना। तो गाइस देखो, अभी ये स्टार्ट नहीं होगी, ऐसे स्टार्ट नहीं होगी। देख रहे हो? तो इसका सबसे बड़ा कारण है कि इसमें से भी फ्यूज़ देख सकते हो जो उड़ गए हों, बट इसका बंद होने का कारण ये नहीं है। एक और चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको। ये यहाँ पे एक फ्यूज़ आता है। पहले वाले मॉडल में आता हो या नहीं आता, स्टार्टर ही है। अगर यहाँ का फ्यूज़ देखना, अभी मैंने निकाल दिया था, इसकी वजह से वो बता रहा था ऐसा। बट यहाँ का अगर उड़ जाता है तो ऐसा ही बताएगा, तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है। कुछ भी घबराना नहीं है आपको। देखो, मैं दिखाता हूँ ध्यान से। इसके फ्यूज़ भी चेक कर लेना आप, अगर कोई उड़ा हुआ तो, वरना ज़्यादातर ये फ्यूज़ लोगों को पता नहीं रहता है। तो मैं बता रहा हूँ, इसमें मैंने फ्यूज़ निकाल के वीडियो बनाई है अभी, और मेरे साथ हो चुका है ऐसा, इसलिए आपको बता रहा हूँ। देखो, इसको खोलना है ऐसे। देखो, वो निकल गया है। ये फ्यूज़ है, यहाँ पे फ्यूज़ बैठेगा। देखो, मैं बताता हूँ आपको बिठा के। देखो, ये फ्यूज़ है। अभी आपको दिखाता हूँ सब। देखो गाइस, फाइनली फ्यूज़ बैठ चुका है। अब दिखाता हूँ आपको। तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।